हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को दी सब्सक्राइब। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को दीजिए लाइक। तो हम सीखने वाले हैं हाउ टू सेट कस्टम नोटिफिकेशन साउंड। आप कस्टम नोटिफिकेशन साउंड कैसे सेट कर सकते हो। गाइस, आपको अपने फ़ोन में कस्टम नोटिफिकेशन साउंड सेट करना नहीं आता है तो वीडियो देख के आसानी सीख सकते हो कि कस्टम नोटिफिकेशन साउंड कैसे सेट करते हैं। क्या करना होगा आपको, इसके लिए सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद गाइस यहाँ से आपको कई सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे। तो आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, साउंड एंड वाइब्रेशन का। साउंड एंड वाइब्रेशन उसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा डिफॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड, उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद गाइस सबसे नीचे आएंगे, ऐड रिंगटोन पे क्लिक करना है और आपके सामने कई सारे रिंगटोन शो हो जाएंगे। आप जो सा लगाना चाहे इस पर क्लिक कर दीजिए, ओके पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे कस्टम नोटिफिकेशन साउंड सेट हो जाएगा। आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को दीजिए लाइक, चैनल को करिए सब्सक्राइब। आपको मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।